ये खस्ता लग रही है। अच्छा खस्ता लग रही है, क्या बात है भाई। ये देखो अंकल जी इधर अंकल, ये देखो भाई खस्ता आ गई, ये ये चावल आ गए भाई, क्या बात है भाई। ये देखो दे देना भैया, चाट दे देना। ये भाई, ये भाई ये प्याज है, प्याज आ गई, टमाटर, आलू, मूली और धनिया, क्या मिर्ची। मिर्ची भी आ गई। ये मसाला आ गया अंकल जी, ये मसाला दिखाओ। ये देखो भाई, देना भैया, चाट दे देना। ये देखो भाई, सारी क्वालिटी आ गई भाई इसी के अंदर।